और इसीलिए मैं किसी पे भी भरोसा नहीं करता। और ये वीडियो देखने के बाद तुम भी किसी पे नहीं करोगे, क्योंकि देखो मूवीज में जो तुम्हें वह वाला उल्टी का सीन दिखाया जाता है ना, और उस सीन में जो उल्टी करते वक्त आवाजें आती हैं वो एकदम नकली आवाजें होती हैं, क्योंकि उस आवाज को कुछ इस तरीके से निकाला जाता है। और जब किसी भी मूवी में किसी खतरनाक वेल की आवाज निकालनी होती है ना, तो भाई इस वाले बड़े ड्रम को यूज किया जाता है ताकि वेल की आवाज में मजा आ जाए स्वाद अनुसार। और लास्ट वाली आवाज को सुनने के बाद भाई मैंने तो क्या, मेरे गरीब दोस्तों ने भी इस चीज पे बिलीव नहीं किया, क्योंकि जब भी तुम किसी मूवी में हड्डियों टूटने की आवाज सुनते हो वो आवाज कभी रियल नहीं होती, बल्कि तुम्हारा काट दिया जाता है, क्योंकि उस आवाज को बनाने के लिए एक शिमला मिर्च का यूज किया जाता है। और इसीलिए मैंने कहा था कि ये वीडियो देखने के बाद